text 19, 4th chapter. Yasya sarve samarambaha. Yasya sarve samarambaha. Kama sankalpa varjitaha. Kama sankalpa varjitaha. Jnanagni dagda karmanam. Jnanagni dagda karmanam. Tamahu panditam buddhaha. One is understood to be in full knowledge with every act devoid of desire for sense gratification. Is said by the sages to be a worker of fruitive action, is burned by the fire of perfect knowledge. Many times people don't understand. What is Krishna talking here? You can hear Mataji there? So people don't understand, what is Krishna talking here? Like, what is all going on here? And if they, externally people are exposed to, why is he promoting war anyway? People have this idea, correct? Finally, all the logic, reason Krishna is doing, the goal is there should be war. So what is all this, you know? Religion means peace, shanti, shanti, shanti hi, correct? People do that? Om, shanti, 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 this is religion. So what is Krishna? Okay, what are all these arguments finally? At the end of it, Krishna is telling Arjuna to fight, correct? What kind of religion is this? We want peace in this world. There is so much war going on, people are dying. Every day newspaper they will say lakhs of people are dying in Syria, his head was cut, he was burnt alive, this happened, that happened. So what is this we have to do with this Bhagavad Gita? It is proposing war. You understand this point? That this is a total illusion we have. We are thinking that, actually go first understand what is Gita doing. Gita's business is not so-called peace or war of this world. Gita's business is to take you out from the cycle of birth and death. You understand the goal. These people looking for so-called nonsense peace, they don't understand the goal of a life is not peace, and it's not possible. And that if somebody is failing, there is no war in Mangalore, we are at peace, is in total illusion. Because death is coming, sir. Old age is coming. What this war or no war will do? There is so many ways my peace can be disturbed. Even without the war. Like one fly was around me, it can disturb my peace for rest half an hour if it wants. Correct? Any disease can disturb my peace. Correct? You understand this point or not? My peace can be disturbed in so many ways. And it is not practical. If you take history of humanity, tell me when there was no war. Tell me one time in the history there was no war. Always there is war. Even Lord Rama's time there was a war. Even Krishna time there was a war. Parashuram time was a war. Always is a war. All incarnation practically there was war. Matsya avatara. You take any avatara. Always some war was there. So this kind of an idea that I want a situation peaceful, there is no war, is total madness. My business is not war or no war. My business is to come out of cycle of birth and death. That is the business of Bhagavad Gita. So log aisa bol sakte hai ki abhi kya hai? Humko shanti chahiye. Ye yuddh. Itna sab argument Krishna samjha rahe hai. Uske baad kya bol rahe hai? Yuddh karo. Hai na? Ye kaisa dharma aapka? Yuddh karo, yuddh karo. बल्कि ये समझिए गीता का लक्ष्य ऐसा युद्ध करना ना करना नहीं है. गीता का क्या लक्ष्य है? हमको जन्म मृत्यु के चक्कर से मुक्ति चाहिए. युद्ध ना युद्ध उससे हमारा मतलब नहीं है. अर्जुन भी बहुत कंफ्यूज हो गया था. अरे शांति शांति आप क्या बोले? युद्ध करो. तो देयरफॉर कृष्णा इज एक्सप्लेनिंग. अब इस श्लोक को समझिए तो समझ आएगा. यस्या सर्वे समारंभा ज्ञान संकल्प वर्जितः. देन यस्य सर्वे समारंभः ज्ञान संकल्प वर्जितः. देन ज्ञानाग्नि दब्ध कर्माणं तमाहु पंडितं बुधः. यस्य सर्वे समारंभः. सो अ पर्सन
any activity he starts, samarambha means arambha karna, correct hota na? Samyak roop se arambha karna, samarambha. So yasya sarve, all arambha, whatever you initiate, kama sankalpa varjitaha, it should not be with any personal selfish motive. All the problems are there because I have my personal selfish motive, you have your selfish personal motive, everybody's own personal selfish motive. That is not Krishna consciousness. Correct? Krishna consciousness means my only motive is to satisfy Krishna. The moment you have a motive other than satisfying Krishna, you should be ashamed of yourself. That is Krishna consciousness. Any motive. Therefore, that is not Krishna consciousness and that is not ISKCON teaches. ISKCON does not teach mixed, mithya, polluted consciousness. That is not our teaching. We wash our hands away. Correct? Therefore, Prabhupada says, all my disciples are pure devotees. Why? Because in principle, they are not averse to this principle. The principle is, yasya sarve samarambaha kama sankalpa varjitaha. Prabhupada will not accept you if you maintain a kama. He washes your hand away. Go. Because Prabhupada did not maintain in his movement any encouragement for kama sankalpa maintaining. No, no, that is nonsense. What is the nonsense? Kama. So totally a person should be free from any personal desire. Now understand the war. Arjuna said, I will not fight. Why? Kama sankalpa. I will not be happy if I fight this war. Isn't it selfishness or not? He is thinking of his own self or extended self. I will not be happy and maybe my this Kauravas and brothers, they will not be happy. That is called morning we discussed concentrated selfishness and extended selfishness. So therefore Krishna will not be happy. No, I will not be happy. So person when he is thinking like that, okay, when a person is thinking like that, kama sankalpa, then what happens? He is in polluted consciousness. And the whole Krishna conscious process is to clean the mind. Cheto darpadam harjanam bhavamadava agnirvapanam sheya kairava chandrika vitaranam vidyavadu jivanam anandam buddhivardhanam pratipadam purnamita swadhanam sarvatma snapanam param vijayate shri krishna sankirtanam. Everybody should remember this. Huh? Chaitanya Mahaprabhu gave only 8 verses. At least that we should make kanthastha. Because whole Krishna conscious is there in these 8 verses. So he says, the beginning of Krishna conscious means, first is Shishi Radha Govinda ki. The beginning of Krishna conscious means what? Cheto Darpana Marjanam. Cheto Darpana Marjanam means Kama Sankalpa Varjitaha. What you are practicing Krishna consciousness, kama sankalpa is not varjita. Then that is not Krishna consciousness, some other consciousness. Correct? Kama sankalpa varjitaha. You should be free from any desire, personal selfish desire. No. Yes, sarve sama. Any activity you do, there should be no personal motive. Now, how to understand this? That is the next 2 lines. Yes, what are the next 2 lines? Jnanagni dagda karmanam. By the fire of knowledge, all this fruity mentality will be burned. Therefore, this chapter is 4 chapters, transcendental knowledge. Correct? Jnana. Which kind of jnana? Transcendental knowledge. Not the jnana how to bend the iron. That is not jnana. Because that will not free me from kama sankalpa varjita and I have to take birth again and again. I gave a simple example. जैसे कोई कसाई खाने में है, ठीक है, अब आदत है इंग्लिश की इसलिए उधर चले जाते हैं, जैसे कोई कसाई खाने में, ठीक है, कोशिश करेंगे हिंदी में, तो क्या होगा, कसाई खाने में है, अगर आप उसको बताओ अभी कुछ ज्ञान, कि ऐसा है, कि ये डंडा ऐसा है, ये फर्श ऐसा है, अगर उस ज्ञान से मैं इस दुनिया से मुक्त हो सकता हूं तो इस ज्ञान का मतलब है इस जेल से मुक्त, नहीं तो उस ज्ञान का क्या करना है हमको. कसाई खाने में बैठे हो, आपकी गर्दन कटने वाली है, कोई बता रहा है आपको ये जो हरी पत्ती है ना ये 4 प्रकार की होती है, अरे मेरे को उससे क्या करना है,
ये जो घास है ना आठ प्रकार की होती है। अरे घास आठ प्रकार की होती है, पत्ती चार प्रकार की होती है, मेरे को क्या, मेरे तो गला कट रहा है, उससे कुछ बचा सकते हो तो उसको ज्ञान बोलते हैं। ये खाली पत्ती हरी है, पत्ती चार प्रकार की होती है, वो ज्ञान थोड़ी है, वो स्किल है। इट मे बी ऑफ नो यूटिलिटी, करेक्ट। नॉलेज शुड बी ऑफ सम यूटिलिटी। इफ इट इज नॉट ऑफ एनी यूटिलिटी, व्हाट इज द यूज ऑफ दैट नॉलेज? Therefore, I should be very clear at every moment what I want to do. Other, there are unlimited things. There was one scientist, they were talking to Srila Prabhupada. And the discussion was this, the Prabhupada saying, you are very interested to know the different varieties of grass, and you have many books on grass itself. Ghaas pe hi kitni kitabein likh di hain. Lekin jo ghaas pe banaya, uski kitab kyun nahi padhte aap? उसको नहीं पढ़ना चाहते, घास को भगवान से डिस्कनेक्ट करके पढ़ना चाहते हैं। सो दिस इज द डिजीज एक्चुअली, दिस इज द डिजीज। वी वांट टू डिस्कनेक्ट फ्रॉम द लॉर्ड एनीथिंग, सो दैट इज नॉट नॉलेज, एंड दैट नॉलेज इज यूजलेस। उसको ज्ञान नहीं बोलते। आपको होता ना विज्ञान, क्या हिंदी में ट्रांसलेट क्या करते हैं लैब को, विज्ञान। इट इज नॉट विज्ञान। वो क्या विशेष है उस ज्ञान के बारे में? There is nothing vishesh about that, is called skills. Just like अभी ये पूरी बनाते हैं, उसको skill बोला जाता है, ज्ञान बोला जाता है, कोई बोलता है ज्ञान उसको नहीं, skill, कला है वो तो। So all the departments, what is called knowledge today, is not knowledge, it is skill. So when Krishna is saying, yasya sarve samarambha kama sankalpa varjitaha jnanagni dagdha karmanam, उस ज्ञान से सारा कर्म नष्ट हो जाएगा, उसको ज्ञान बोलते हैं। इसको ज्ञान नहीं बोलते कैसे माइक बनाना है, कैसे लैपटॉप बनाना है, ये ज्ञान नहीं है। बिकॉज इससे ज्ञानाग्नि दग्ध कर्मानम, मेरे कर्मों से मुक्त नहीं होता इस ज्ञान से। ज्ञान ऐसा है जो मेरे को सारे, अभी मैं भगवान की सेवा करना चाहता हूं लेकिन हजार तरह की चीजें मेरे ऑब्स्ट्रक्ट कर रही है, ज्ञान वो है जो मेरे को प्योर बना दे और मैं भगवान की सेवा पूरे ध्यान से कर पाऊं, उसको ज्ञान बोलते हैं। वो ज्ञान मेरे को चाहिए। अभी सर्वे यसे कर्मे समारंभ ज्ञान संकल्प वर्जित काम संकल्प वर्जित। सो सारी चीज जो भी शुरू करते हैं उसमें काम संकल्प है भी, मिश्रित है। एक तो ले लो पूरा कर्मी, वो काम संकल्प से ही भरा हुआ है, वो तो जानवर है। बट मनुष्य है, वो भगवान की सेवा करना चाहता है, बट मिश्रित भक्ति है। लेकिन प्रभुपाद जी तो मिश्रित भक्ति एक्सेप्ट ही नहीं करते, कृष्णा भी नहीं एक्सेप्ट करते। कोई नहीं, आपको वापस दे देगा, वो नहीं चाहिए, ले जाओ, रिजेक्टेड, करेक्ट। नोबडी एक्सेप्ट मिश्रित भक्ति, कृष्णा ओनली एक्सेप्ट शुद्ध भक्ति। भक्ति अमाम अभी जाना थी, जब कृष्ण जी बोलते हैं भक्ति से ही तुम जान सकते हो कौन सा भक्ति, शुद्ध भक्ति। मिश्रित भक्ति तो हम करना चाहते हो इधर, इसलिए दुनिया में बैठे। आप वैकुंठ धाम नहीं जा सकते मिश्रित भक्ति से, आपको चाहिए शुद्ध भक्ति, ठीक है। और शुद्ध भक्ति के लिए काम संकल्प वर्जित, आपको सारे जो इंद्रिय भोग की इच्छा उससे मुक्त होना चाहिए। तो आपको ऐसा ज्ञान चाहिए जो इधर पहुंचा दे, करेक्ट। सब आप मंदिर आ रहे हैं तो सब भक्ति हैं, लेकिन आप अगर शुद्ध भक्त नहीं बने तो भगवान की अटेंशन नहीं आएगी। और शुद्ध भक्त बनने के लिए आपको ज्ञान चाहिए, उसके लिए आपको, उसको ज्ञान बोलते हैं, कह रहे। अब कैमरा कैसे बनता है वो भी है, वो कला है, वो ज्ञान थोड़ी है। ज्ञान क्या करता है? व्हाट डज ज्ञान अग्नि दग्ध कर्माणम, ज्ञान की जो अग्नि है वो सब जला देती है, दग्ध कर्माणम, आपके सारे जो कर्मों का फल है, इंद्रिय भोग की जो लालसा है उसको जला देती, उसको बोलते हैं ज्ञान, ठीक है। तो पहले अपने पे वी नीड सम, दिस इज नीडेड। हमको ये इच्छा होनी चाहिए कि बिकॉज शुद्ध भक्ति करनी है, लेकिन मन शांत नहीं है, अशांत है, इंद्रिय भोग की इच्छा अभी प्रबल है। ऐसा ज्ञान चाहिए जो मेरे को इंद्रिय भोग की इच्छा से मुक्त कर दे, उसको ज्ञान बोलते, और वही ज्ञान की अग्नि है। कह रहे लोहे को कैसे टेढ़ा करना है, उस अग्नि से कुछ नहीं होने वाला, तो लोहा टेढ़ा कर लो बस, उसको उसका कोई वैल्यू नहीं है। हाँ, मूर्खों के बीच में बहुत वैल्यू होती है, बहुत वैल्यू होती है। इसलिए आजकल लोग किसी को आता है बॉल को ऐसे ऐसे मारना, उसको राजा बनाना चाहते हैं, करें। कोई एक्टर को कुछ एक्टिंग करना आता है, उसको भी पूछे, दे आर सम बिग एक्टर, विल यू लाइक टू बिकम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, क्या आता है उसको, कला,
क्या ज्ञान है उसको? कोई ज्ञान नहीं है. सो दिस इज द अनफॉर्चुनेट सिचुएशन इन कलयुग. दे डू नॉट नो, उनको मालूम नहीं है कि असली ज्ञान क्या है, असली इंपॉर्टेंट आदमी क्या है. ज्ञानानि दग्न कर्मानम, देन व्हाट इज द लास्ट लाइन? तम आहु पंडितम बुधा. उसको ही पंडित बोलते हैं, पंडित जी. कभी ब्राह्मण कम्युनिटी पैदा हो गया उसको बोलते हैं ना पंडित जी, कैसे आप? तो पंडित जी, ये तो पंडित जी को समझ आई है कि उसको तो ज्ञान होने का ना पहले. अगर आप अज्ञानी हैं तो क्या करेंगे, किसी को कैसे मदद करेंगे? अंधा यथा अंधे उपनीय माना. एक अंधा क्या करेगा, दूसरे आदमी को भी गटर में सांस ले जाएगा पीछे, करें? आप अगर बोलो सब लोग आओ मेरे पीछे और मैं ही अंधा हूँ तो कहाँ ले जाऊँगा आपको, अपने साथ कहीं गिरेंगे, करें? तो हम जब तक मुक्त नहीं हुए किसी को मदद नहीं कर सकते. तो जब तक हम शुद्ध भक्ति के प्लेटफॉर्म में नहीं आते हम किसी को मदद नहीं, भी हम ही बधे हुए. एक्चुअली ये बहुत वॉलेंट्री चीज़ है. क्यों? अगर आप ये समझिए कि आप इंडिपेंडेंट हैं, ये चीज़ मैं पहले भी डिस्कस करी है, बहुत बड़ी माया है. आप किसी भी तरह इंडिपेंडेंट नहीं हो सकते, स्वतंत्र नहीं हो सकते. आपको चॉइस है, या तो आप शहर में नियम से रहिए या जेल के नियम को स्वीकार करिए. आपको फ्रीडम नहीं है. जैसे मैं बहुत बारी बता चुका हूँ, आप गाड़ी चला रहे रोड में, आपको फ्रीडम नहीं है. ट्रैफिक लॉस को पालन करो नहीं तो डंडे खाओ, फ्रीडम नहीं है आपको. आप ये नहीं सोच सकते मैं भगवान की सेवा करूँ ना करूँ मेरी इच्छा है. इच्छा नहीं है, सेवा करो नहीं तो डंडे पड़ेंगे. किसी को फ्रीडम नहीं है भगवान की सेवा करो या ना करो, या आपकी इच्छा नहीं है मैं सेवा नहीं करूँ, नहीं करो ठीक है, डंडे स्वीकार करो. What do you say, judge sir? है ना? Does anybody have freedom to follow the law? No freedom. You have to follow the law, otherwise criminal law is ready, which is very dangerous. City law is a little peaceful actually, but we have to accept the law. Correct? But nature, shudra ka nature hota hai kisi tarah law ko break karo. But a person who is advanced, he understands the principle. Law ka matlab, it is smooth living in the society. These laws are needed. So therefore, our argument is this, that laws are needed in the society. We cannot think, so we cannot be independent. Nobody can be independent. Ye nahi ho sakta. But aapki kya ichha hai abhi? Agar kaam sankalp aap varjit nahi hai, to mahamaya ready hai dande leke. Dekho kyon? Jiver swaroop hoye Krishna nitya das. जो जीव और भगवान का सेवक है, और सेवक का काम होता है कॉन्स्टेंटली मालिक के ध्यान रखना. और कुछ होता है सेवक का काम? ममैव अंशहा. ये ज्ञान चाहिए हमको, ये ज्ञान चाहिए, मैं भगवान का पार्ट एंड पार्सल हूं. ये ज्ञान समझने का बहुत जरूरी है. जैसे ये हाथ है, अगर ये हाथ मेरे को खाना देगा तो ये हाथ संतुष्ट हो जाएगा, क्यों? उसको भी एनर्जी मिलेगी. लेकिन इस हाथ से मैं आपको खाना दूं, मेरे हाथ में संतुष्टि नहीं मिलेगी, करेक्ट? तो हम कृष्ण के पार्ट एंड पार्सल हैं. अगर हम कृष्ण को सेवा नहीं करेंगे तो संतुष्ट नहीं हो सकते. ये है, इसको बोलते हैं ज्ञान. ये ज्ञान बताओ कहां पढ़ाया जाता है? कहीं पढ़ाया जाता है ज्ञान? नहीं. कैसे लोहा टेढ़ा करना है बताते हैं, उसको ज्ञान बोल देते हैं. और जिसको लोहा टेढ़ा करना गर्म करके अच्छा सा आता है उसको नोबेल प्राइज़ दे देते हैं. ओह बहुत ज्ञान है उसके पास. मतलब होते हैं मूर्खों की वो बनाई हुई है, क्या बोलते हैं, अंधेर नगरी चौपट राजा. ऐसे मूर्खों का बनाया हुआ है सिस्टम. और आदमी टोटली कन्फ्यूज हो जाता है, उसको मालूम ही नहीं कि असली ज्ञान क्या है. कह रहे ज्ञान की इच्छा भी नहीं रहती सोसाइटी में. तो इसमें ये सिचुएशन एक बहुत डेंजरस सिचुएशन आ चुकी है सोसाइटी में. वेरी पीपल आर इन अ वेरी डेंजरस सिचुएशन. सो व्हाट इज द ज्ञान वी नीड? वेरी सिंपल ज्ञान. व्हाट इज द सिंपल ज्ञान? हम भगवान के पार्ट एंड पार्सल हैं. अब पार्ट एंड पार्सल को हिंदी में क्या बोलते हैं मालूम नहीं. भगवान के यार पार्ट एंड पार्सल नहीं, पार्ट एंड पार्सल इज अ टू वर्ड्स. पार्ट एंड पार्सल सैंपल नहीं, आप ढूंढना पड़ेगा आपको, हिंदी गीता में ढूंढो. वी आर पार्ट एंड पार्सल, ठीक है? प्रभुपाद जी ये शब्द कॉइन करें पार्ट. एक्चुअली बहुत सारे शब्द, बिकॉज इंग्लिश लैंग्वेज इज लिमिटेड. आचार्य क्रिएटेड सो मेनी वर्ड्स,
कंडीशन सोल, ये सब आपको नहीं दिख मिलेंगे डिक्शनरी में, बिकॉज ही हैज टू प्रीच, ही इज एक्चुअली वेरी नेचुरल टू प्रीच इन संस्कृत, बट ही हैज टू प्रीच इन अ फॉरेन लैंग्वेज, दैट लैंग्वेज डजंट हैव द वर्ड्स ओनली, सो ही हैड टू इंट्रोड्यूस सो मेनी वर्ड्स इन द कृष्णा कॉन्शियसनेस. ढूंढो, आप टाइप करो इमीडिएटली रेड आ जाता है, यू नो. सो एनीवे, सो क्या बोल रहे हैं, पार्ट तो हिस्सा हो गया, बट पार्सल, पार्सल मतलब सैंपल, अब उसको आप सोचना पड़ेगा, ठीक है. सो यस्य सर्वे समारंभ काम संकल्प वर्जित, देन ज्ञानाग्नि दग्ध कर्माणम तमाहु पंडिता बुधा. तो उसको पंडित बोलते हैं भी जिसको ये ज्ञान है, समझ रहे नहीं, सब बोलते हैं भगवत गीता में पंडित का डेफिनेशन मिल गया आपको, सब बोलते हैं पंडित हो, पंडित हो, कैसे पंडित हो, क्या ज्ञान है आपको, कोई ज्ञान नहीं है. एंड बुधा, बुधा मीन्स बुद्धिमान व्यक्ति, और अगेन वन मोर एडजेक्टिव इज कमिंग क्वालिफाइड, एनी श्लोका वेयर द वर्ड बुधा इज ए, अहम सर्वस्य प्रभवो मत्ता सर्वं प्रवर्तते इति मत्वा भजन्ते माम बुधभाव समन्विता. आ गया वर्ड बुधा. Yes, Buddha means who has full knowledge of this fact, that Krishna is the origin of everything. Krishna is the supreme personality of Godhead, and because I am the part and parcel of Krishna, my business is to serve him without any distraction. Now, how do I come out of? So, I have to cultivate this knowledge. Krishna consciousness mein do kaam hote hai. One side you should read. Therefore, meri vinti hai sabse, at least हर दिन एक घंटा गीता को पढ़िए मिनिमम, इफ यू वॉन्ट टू सेव योर सेल्फ फ्रॉम द साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ. नहीं रहना है इस दुनिया में, रहो, बहुत अरेंजमेंट भगवान ने बनाया करे, लेकिन अगर आपको भगवान के चरण प्राप्त करने हैं, एटलीस्ट एक घंटा रखिए, ध्यान से गीता या भागवत को पढ़िए हर दिन. क्या होगा, उससे ज्ञान मिलेगा आपको, थ्योरिटिकल ज्ञान ही, रियलाइज ज्ञान, अलग अलग एंगल से आचार्य जी समझाएंगे, धीरे धीरे फिर अपने दिल में प्रबल होता है, हाँ समझ आए, करेक्ट. इतना ही ज्ञान किसी को बता दो, गीता का लक्ष्य युद्ध न्यायुद्ध नहीं है, गीता का लक्ष्य है जन्म मृत्यु के चक्कर से मुक्त होना, कितना बड़ा ज्ञान हो गया, कितना बड़ा ज्ञान हो गया, लोगों को कहाँ मालूम है ये सब. श्रील प्रभुपाद की, भगवद गीता की. Hey! Yeah.